कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर ऑफ टीनोफोरा। सो टीनोफोरा मराइन होता है, टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, रेडियल सिमेट्री है, डिप्लोब्लास्टिक होता है, सीलोम एलिस्टोलोमेट है, सेगमेंटेशन नहीं होता, डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट है, सर्कुलेटरी सिस्टम एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम भी नहीं होता है, सेक्सेस आर नॉट सेपरेटेड दैट्स वाई इज कॉल्ड हर्मोफ्रोडाइट एंड इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी नहीं होता। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब लार्वल स्टेजेस होगा। एग्जाम्पल है इसके टीनोप्लाना एंड प्लूरोब्रांचिया। इसमें 8 कॉम्प्लेट्स होती है और इनके टेंटिकल्स होते हैं और ये बायोल्यूमिनेसिस होता है, मतलब प्रॉपर्टीज ऑफ लिविंग बीइंग टू इमिट लाइट, मतलब ये लाइट इमिट कर सकता है। सो इट्स अ कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ टीनोफोरा. So if you like this video, hit the like button and subscribe to the channel and share this video among your friends.